नमस्कार दोस्तों, सबका प्रणाम। ओल्ड बिल्डिंग, पुराना बिल्डिंग, टेक्सचर रिपेयर का काम करता हूँ मैं। टेक्सचर रिपेयर का कॉन्ट्रैक्टर हूँ, स्पेशलिस्ट कॉन्ट्रैक्टर हूँ। और कॉलम रिपेयर, स्लैब रिपेयर, बीम रिपेयर, पुराना बिल्डिंग का रिपेयर गोवा में काम कर रहा हूँ। आपका किसी के पास काम है तो ज़रूर मेरे साथ कांटेक्ट कीजिए। गोवा 26 गोकुल मेरा चैनल को देखिए, सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना। और मेरा लिंक है, काम के बारे में कुछ जानकारी चाहिए, मैं इस डिस्प्ले में स्क्रीन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर, मेरे को काम के बारे में जानकारी चाहिए तो मेरा नंबर दिया गया है। डायरेक्ट मेरे को साथ कॉल कीजिए, बताइए। मैं गोवा में काम कर रहा हूँ, गोवा का बाहर काम है तो ज़रूर मेरे को भी काम दीजिए। गोवा का बाहर कोई भी जगह में, इंडिया में कोई भी जगह में, बम्बई में, बेंगलोर को